पहिलगा तो हमला पर वायरल हुआ एक वीडियो सेना ऑफिसर दावी कर अशोक कुमार असोली भू मैं अशोक कुमार भारतीय सेना में एक सीनियर अधिकारी हूँ आज मैं ऐसे मुद्दे में विचार रख रहा हूँ जो मेरे विवेक पे भारी पड़ता है पहलगाम हमला जो जनता को दिखाया गया वो पूरा सच नहीं है हमले के समय खुफिया जानकारी की विफलता और तत्काल मीडिया की कहानी ये सभी गंभीर सवाल खड़े करती है अपनी सेवा के वर्षों में मैंने कई ऑपरेशन देखे हैं लेकिन यह अलग परिस्थिति थी, थी ये सारे साइन ये सभी एक झूठे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की संभावना की ओर इशारा करते हैं एक ऐसा हमला जो बाहर से तो आतंकवाद दिखे लेकिन वास्तव में अंदरूनी राजनीतिक उद्देश्यों को पूरा करते हैं सबसे ज्यादा दर्दनाक बात यह थी कि हमारे सैनिक हमारे सिपाही जमीन पर पड़े थे और कई घंटों तक कोई नहीं उठा, उनको उठाने आया ना कोई मेडिकल सहायता आई ना कोई कमांड ऑफिसर आया ऐसा लग रहा था ये सब कुछ पहले से ही निर्धारित हो एक सैनिक के रूप में मेरा कर्तव्य सिर्फ सीमाओं की रक्षा करना नहीं बल्कि सच्चाई की भी रक्षा करना है धोखे के सामने चुप रहना देशभक्ति नहीं सच बाहर आना ही चाहिए चाहे वो कितना भी इनकन्वीनियन क्यों ना हो তিনি ভিডিওর মাধ্যমে ভারতীয় সেনাবাহিনী ও ভারতীয়দের প্রভাবিত করার চেষ্টা করেছেন আসলে তিনি পাকিস্তানের বাসিন্দা চ্যাট জিপিটি অনুযায়ী সম্ভবত তার নাম কাশিব মালিক বিভিন্ন ফ্যাক্ট চেক সংস্থা ভিডিওটি চেক করে সত্যতা বের করেছেন পাকিস্তানিরা জঙ্গি হামলার পর ভারতের ওপরেই বিভেদ সৃষ্টি করার চেষ্টা করেছেন আর এক শ্রেণীর ভারতীয় দেশবিরোধী যারা সারাদিন শুধু ইন্টারনেটে ঘাটছে কিভাবে কাশ্মীরে সন্ত্রাসবাদী ঘটনার দায় থেকে জঙ্গিদের আলাদা করা যায় জঙ্গিদের বদলে সরকারকে পোষারোপ করা যায় এবার আশেপাশে কারা এরকম ভিডিও পোস্ট করছে তাদের বিরুদ্ধে যে কেউ চাইলে মামলা করতে পারেন থানায় বা এদের চিহ্নিত করে রাখুন এবং নজরে রাখুন এদের গতিবিধি এদের মধ্যে অনেকে জঙ্গিদের স্লিপার সেল হিসেবে কাজ করে চলেছেন